पाक सीमा के साथ सटे झिंडा के रनीके गांव में नशा बेचने का विरोध कर रहे लोगों पर नशा बेचने वालों ने गोलियां चला दी। वारदात में बुजुर्ग दर्शन सिंह और उनके बेटे प्रीतपाल सिंह पर तेज धार हथियारों से जबरदस्त हमला कर उन्हें जख्मी कर दिया गया। वहीं इस हमले में एक शख्स को गोली भी लगी है। तीनों घायलों को तुरंत गुरु नानक देव अस्पताल में दाखिल कराया गया है। हमले में घायल हुए स्वर्ण सिंह ने बताया कि उनके पड़ोस में कुछ लोग नशा तस्करी का कारोबार करते हैं। वो पहले भी नशा बेचने वालों के खिलाफ पुलिस में शिकायत कर चुके हैं, लेकिन पुलिस ने आज तक कोई कार्यवाही नहीं की। नशा वेचते हैं, समय वेचते ही बंद करना चाहते हैं, एक बंद नहीं करते, इस करके अं गल पेंदे हज अंग्रेज सिंह आ, वह मुंडा हरप्रीत सिंह आ, एक धालो आ, ये तिने जुगत वेचते हैं। नाल आवे छत्ते बंदे होर 10-12 ले फिरते नाल। अज साडे छोटे भरा गल पै गए, घरों पहले निकलते सारी वो गल पै गए। अं थाने दरखास्त देन चले गए, थाने दरखास्त देन गए जो अं SHO नूं आंदे पहले मुंशी दरखास्त ही नहीं था साडी, रौला पाया, फिर दरखास्त देन लगा, फिर अं बाहर SHO साहब मिले आ, अं भी आओ, ये आंदे 2 घंटे बहरे चलते हैं। ये मैं बड़ा कर आंदा भी नाल चलो भाई, मैं कपाना गलासे के बंदे खलोते नाल चलो। SHO साहब नाल ही तुरे मेरे, अं पहले आ गए गड्डी ने, साडी गड्डी राज में घेर गए, साढ़े तो गोलियां चलाइया ने। मेरे बापू आ दर्शन सिंह, वो सिर च कृपान वजी आ, हैप्पी ने गोली चलाई है। मेरे छोटे भरा का छोटे बड़े लड़के का सारा छड्डन अपनी भैन इत्थे वो भज गया वा, वो गोली मारी है ना, छोटे भरा सट्टा मारिया, कुटिया, छोटे भरा मूँह मारे कुटिया वा। नशा वेचते खर्चे ज्यादा करते, नशे दे बस उन्हें बोल ही नहीं करके नशा सारा साडा, तुम साडा की कर लोगे, सब कुछ साडा। अं गली साड़ी च ना इन्ना गंद पाओ, वो छाना साडा वा, सब कुछ साडा वा, तुम क्यों डकते जी। पहले भी पर्चे मेरे 4-5 पर्चे पहले भी है, मेरा भी खुद पर्चा है वा। अं मंग रहे हैं इंसाफ चाहिए, बंदे बंद होने चाहिए, नशा नहीं बेचना चाहिए। ये SHO साहब ने खुद कहे पिछले 5-6 मैं अगे कहना भाई नशा वेचता वा, तुम बंद करो, वो दसो कितों फड़िए, फड़ना मुलाजमान ने, अं थोड़ा फड़ाना, अं दसना भी नशा वेचता बंदा। ये जमात कच्ची जमात से बाहर आए ने, परसों जमात की 22 तरीक ने गोली चलाई मेरे छोटे भरा से, कल्ले में घेर के, वो 5 बंदे ने उन्होंने गोली चलाई घेर के। अं इंसाफ चाहते भी इन्होंने बंदे ने बस सजा मिलनी चाहिए, इन्होंने गाँव पिंड गंद पाया, गंद नहीं करना चाहिए पिंड। इस बार भी जब कुछ नशेड़ी नशा खरीदने उनकी गली में आए तो उनके विरोध करने पर पड़ोसियों ने उनके साथ गाली गलौज करना शुरू कर दिया। उन्होंने इसकी शिकायत थाने में की। जब वो शिकायत देकर वापस लौट रहे थे तो नशा बेचने वाले पड़ोसी ने अपने 10-12 साथियों के साथ उन पर हमला कर दिया। वारदात को अंजाम देने के बाद आरोपी गोली चलाते हुए फरार हो गए। गांव के अन्य लोगों ने उन्हें किसी तरह अस्पताल में भर्ती करवाया। लड़ाई झगड़ा चलन डा पहलों ही, अं तो अपने छड्डन गए सिस्टर में उत्थे रनी की पिंड उत्थे व्याही आ, ते घरे आ गए। पहला भी 20 मिनट इन्होंने आ गए, बड़े नलकारे पूरे मारे, फैल फूल किए इन्होंने, तो मुड़ के फिर वो चौंकी दरखास्त देन गए आ। चौंकी दरखास्त दे के आउंडे तो उन्होंने रिहा के 10-15 मुंडे इकट्ठे करके गड्डी ढक के तो उन्होंने कुटमार की चंगी उन्हों की। ये हैप्पी हस्पताल देखो ना बस जिन्हें कोई दातर बैसबॉल ही उन्हें सीधे फैल ठोके, उन्होंने छडाउन चले भज के गां। मेरे तो गोली वजी पट गए, तो दूजी मेरी गड्डी सारी भौंकी रखे उन्होंने। अं छड्डन गए अपनी भैन की रिश्तेदारी करके। ये कारोबार 2 नंबर का करते, चिट्टा चुट्टे का समैक समूक का अगे भी चलते हैं, तो पर्चे पुर्चे अगे भंगोड़े रहिंदे आ। इन्फॉर्मेशन आई थी दोपहरे रनीके झगड़े की, मैं गया से मौके पर। उधर रणजीत सिंह, प्रितपाल सिंह, दर्शन सिंह नाम के 3 व्यक्ति जख्मी हुए, झगड़ा होया। उन्होंने जख्मी किया हैप्पी ते गुरलाल ने, सन भगनेश सिंह, तो परिवार ने सारे ने आज गुआढ़ी ने, तो काफ़ी जब उन्होंने निकी निकी दफा चलानी गोली तो एको बंदे साढ़े कार के एको ही जो लड़के में गोली लगी है रंजीत नहीं। नशे वालों नहीं कोई भी गल सामने आई, ये घरालू किस्म के जरूर है, तो 2 मुकदमे अगे दर्ज है, उस की बेल हुई है। नहीं वो जो हैप्पी है वो वालों भी एक मुकदमा 307 का दर्ज है, तो वो 2 मुकदमे दर्ज ने श्रीमान हाई कोर्ट तो उन्होंने जी बेल हुई है। इस संबंध में अभी केस दर्ज करके तो सारे की गिरफ्तारी कर रहे हैं। फिर 307 लगूगी, बाकी जो डॉक्टर की ओपीनियन आऊगी, क्योंकि ब्लड इंजरी है 307 है, बाकी जो सेक्शन लगन अभी तहसील का खुला।